हमें इस क्वेश्चन में गिवन है कोई दो ट्रेन पी एंड क्यू जिनकी लेंथ 100 मीटर है एंटर करते हैं किसी एक टनल में जिसकी लेंथ अननोन है। अगर वो दोनों ट्रेन उस टनल को एंटर करते हैं फ्रॉम ऑपोजिट एंड ऑन अ पैरेलल ट्रैक एंड एक दूसरे की तरफ मूव करते हैं, उसमें ट्रेन ए उसकी स्पीड 72 किलोमीटर पर आवर एंड ट्रेन क्यू उसकी स्पीड 36 किलोमीटर पर आवर। सो अगर ट्रेन पी 20 सेकेंड कम लेता है उस टर्न को क्रॉस करने में एज कंपेयर टू ट्रेन क्यू, सो टनल की लेंथ कितनी होगी हमें कैलकुलेट करना है। सपोज ये कोई टनल जिसकी लेंथ कैपिटल है एंड ये ट्रेन उसकी लेंथ 100 मीटर। इस ट्रेन का इंजन किसी इस पॉइंट से स्टार्ट हो रहा है एंड सो क्रॉस करना है। सो अगर ये ट्रेन इस तरह से मूव करते करते किसी इस पॉइंट पे आ जाती है, तब हम बोल सकते हैं कि इस ट्रेन ने उस टनल को क्रॉस कर लिया है। ड्यूरिंग दिस मूवमेंट उसने स्टार्ट किया था किसी इस पॉइंट से, एंड अप हुआ इस पॉइंट तक। सो टोटल लेंथ अगर यहाँ से यहाँ तक काउंट किया जाए तो इतना हो जाएगा। इस पर्टिकुलर टोटल लेंथ में लेंथ ऑफ टनल एज वेल एज लेंथ ऑफ ट्रेन दोनों हो जाएगा। सो टोटल डिस्टेंस ट्रेन ने टू क्रॉस दिस टनल L प्लस 100 लिया। तो अगर हमें टाइम कैलकुलेट किया जाए taken by this train to cross or to cover this length, the time taken is equals to distance by speed. So अगर ट्रेन P के लिए कैलकुलेट किया जाए, ट्रेन P टोटल डिस्टेंस L प्लस 100 एंड उसकी स्पीड 72 किलोमीटर पर आवर, मीटर पर सेकंड में 20 मीटर पर सेकंड, डिवाइड बाय 20। Similarly, time taken by train Q, the distance L plus 100 and उसकी स्पीड 36 किलोमीटर पर आवर विच इज 10 मीटर पर सेकंड। अब कहता है क्वेश्चन में टाइम टेकन बाय ट्रेन P इज 20 सेकंड लेस देन टाइम टेकन बाय ट्रेन Q। मतलब टाइम टेकन बाय ट्रेन P इज इक्वल्स टू टाइम टेकन बाय ट्रेन Q माइनस 20 सेकेंड्स। सो इस 20 को लेफ्ट साइड ले जाइए, इस पर राइट साइड, तो ये टर्म हो जाएगा 20 इज इक्वल्स टू टाइम टेकन बाय ट्रेन Q माइनस टाइम टेकन बाय ट्रेन P। अब इन दोनों टाइम की वैल्यू को सब्स्टिट्यूट कर लेते हैं एंड सिंप्लीफाई कर लेते हैं। सो टाइम टेकन बाय ट्रेन Q L प्लस 100 डिवाइड बाय 10 माइनस L प्लस 100 बाय 20 इक्वल्स टू 20। डिनोमिनेटर का एलसीएम कर लेते हैं 20, सो इसको 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। 2 टाइम्स L प्लस 100 माइनस L प्लस 100 डिवाइड बाय 20 इज इक्वल्स टू 20। ये टर्म राइट साइड जाके मल्टीप्लाई में एंड इसको एक्सपैंड कर लेते हैं। सो 2 टाइम्स L प्लस 200 माइनस L माइनस 100 इज इक्वल्स टू 400। अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। सो 2L माइनस L इज L, 200 माइनस 100 इज 100, राइट साइड जाके माइनस में, तो 400 माइनस 100 is equals to 300. So option 2 is correct.